राइट 10 ए साउंड वर्ड। पिक्चर पहचानो और साउंड वर्ड लिखो। ये किसकी पिक्चर है? कैट। तो आप लिखो CAT, कैट। नेक्स्ट पिक्चर पहचानो, बैट। BAT, बैट। नेक्स्ट ये फैन है, FAN, फैन। नेक्स्ट ये खाना बनाने का पैन है, PAN। ये टैप है, इसको टॉटी भी बोलते हैं, नल भी बोलते हैं, TAP, टैप। नेक्स्ट यह कैप है, CAP, कैप। नेक्स्ट बैग है, ये स्कूल बैग, BAG, बैग। ये सैड हो रहा है, SAD, सैड। नेक्स्ट मैट, ये चटाई है, MAT, मैट। इसकी स्पेलिंग है MAT, मैट। जैम, JAM, किसान जैम होती है, आप पराठे पर लगा के खाते हो, वही जैम, JAM। ये बच्चों को बहुत पसंद होती है। सब्सक्राइब प्लीज़ सक्षम स्टडी पॉइंट।